आज मैं आपको बताऊंगी कचनार के फायदे क्या होते हैं। दरअसल मैं आपको बता दूं, कचनार एक आयुर्वेदिक जड़ी बूटी यानी कि आयुर्वेदिक हर्ब है और इसके खूबसूरत फूलों के साथ साथ ना अद्भुत छाल भी काफी लाभकारी है। इतना ही नहीं, कई लोग ना कचनार की पत्तियों का साग भी बनाकर खाते हैं। सदियों से सभी लोग न केवल सब्जी, अचार, रायता और साथ ही सजावट के लिए कचनार का उपयोग करते हैं, बल्कि कई तरह की बीमारियों का इलाज इसके फूल, छाल और साथ ही जड़ से करते हैं। जी हाँ, बिल्कुल। और ना दोस्तों, ये एक ऐसी औषधि है जो कि कई तरह की गंभीर बीमारियों का रामबाण इलाज कर देती हैं। और इसके सेवन से ना आप थायराइड, सर्दी, खांसी, मुंह में छाली जैसे कई तरह की बीमारियों को दूर कर सकते हैं। सबसे पहले जानते हैं कचनार की छाल का काढ़ा कैसे बनाया जाता है। दोस्तों देखिए, सभी लोगों को ना कचनार की छाल का काढ़ा बनाकर जरूर पीना चाहिए। अगर इसके काढ़े में आधा चम्मच पिसी हुई अजवाइन को मिलाकर पिया जाए ना, तो इससे ना पेट फूलने और सभी गैस की समस्या दूर हो जाती है। इसका रोजाना सेवन ना कई बीमारियों का औषधि इलाज करता है। तो ऐसे में इसकी छाल का काढ़ा बनाने के लिए ना आप जो है छाल को जो है महीन पीसकर चूर्ण बना लीजिए और 3 से 6 ग्राम की मात्रा में यानी कि लगभग आधे से 1 चम्मच जो है इसके पाउडर को ठंडे पानी के साथ सुबह शाम ले सकते हैं। इसका काढ़ा बनाकर भी ना सुबह शाम 4-4 चम्मच जो है मात्रा में ना ठंडा करके 1 चम्मच शहद मिलाकर भी आप इसे पी सकते हैं। ऐसा करने से आपको बहुत से फायदे होते हैं। वो कौन से फायदे होते हैं, चलिए देख लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो आपका जो ब्लड होता है वो अच्छे से प्यूरिफाई हो जाता है। जी हाँ, कचनार के सेवन से ना खून की सफाई अच्छे से होती है। इसके फूलों या फिर इसके छालों का आप काढ़ा बनाकर पी सकते हैं। करीब 10 से 20 मिलीलीटर ना दोस्तों इसका काढ़े को ठंडा करके पीजिए। ऐसा करने से आपके शरीर में मौजूद खून की अच्छे से सफाई होगी और आप बीमारियों के होने से बच जाएंगे। और इसका दूसरा फायदा है, ये सर्दी खांसी से भी आपको राहत दिला देता है। जी हाँ, बिल्कुल। सर्दी खांसी की परेशानी से राहत पाने के लिए ना आप कचनार के फूलों से तैयार किया गया काढ़े का सेवन कीजिए। दिन में ना दोस्तों 2 बार 20 मिलीलीटर काढ़े का सेवन करने से सर्दी खांसी की परेशानी से आपको तुरंत ही राहत मिल जाएगी। इसके साथ ही दोस्तों, पेट में गैस होने पर ना कचनार की छाल का काढ़ा बनाकर इसके 20 मिलीलीटर काढ़े को आधा चम्मच पिसी हुई अजवाइन में मिलाकर प्रयोग करने से आपको काफी ज्यादा फायदा होगा। सुबह शाम भोजन करने के बाद इसका सेवन करने से ना पेट फूलना या फिर गैस की तकलीफ ना दूर हो जाती है। इसीलिए आपको एसिडिटी, गैस या फिर पेट फूलने जैसी प्रॉब्लम होती है या फिर कब्ज की भी प्रॉब्लम होती है, तो आप इसका काढ़ा बनाकर पी सकते हैं। इतना ही नहीं दोस्तों, ये पीरियड्स की परेशानी को भी दूर कर देता है। हाँ दोस्तों, पीरियड्स की शिकायत होने पर कचनार के फूलों से तैयार हुए काढ़े का सेवन कीजिए। इसके सेवन से अधिक रक्तस्राव यानी कि अगर आपको जो है पीरियड्स में हैवी ब्लीडिंग हो रही है, तो समस्या से आपको राहत मिलेगी। ऐसे में दोस्तों, अधिक ब्लीडिंग होने पर ना दिन में 2 बार जो है 20 मिलीलीटर काढ़े को आपको पीना है। इसके अलावा दोस्तों, ये दांतों के हिलने और सभी दांतों से जुड़ी दूसरी प्रॉब्लम्स के लिए भी बेहद ही ज्यादा फायदेमंद होता है। जी हाँ, कचनार की छाल को ना पानी में उबालकर और छान कर ना उस पानी से जो है गार्गल यानी कि कुल्ला करने से जो है दांतों का हिलना, दांतों में दर्द, खून निकलना, मसूड़ों की सूजन और सभी पैरिया जो है खत्म हो जाता है। यानी कि अगर आपके दांतों से खून निकलता है मसूड़ों से, तो ऐसे में आपको इस उपाय को जरूर ट्राई करना चाहिए। इससे पैरिया की बीमारी से आपको छुटकारा मिलेगा। इसके साथ ही साथ ये आर्थराइटिस की परेशानी से भी आपको राहत दिला देता है। दरअसल कचनार के सेवन से ना आर्थराइटिस और सोरियासिस में होने वाली परेशानी से राहत मिल जाती है। आर्थराइटिस में होने वाली सूजन जैसी परेशानी से राहत भी आप इसे पा सकते हैं। जी हाँ, दरअसल दोस्तों, जब आपको आर्थराइटिस की प्रॉब्लम होती है तो ऐसे में चलने, उठने, बैठने में काफी ज्यादा प्रॉब्लम होती है ना। जी हाँ, बिल्कुल। तो ऐसे में शरीर में किसी भी तरह की परेशानी हो बोन से रिलेटेड यानी कि हड्डियों से जुड़ी, तो ऐसे में कचनार का सेवन जरूर कीजिएगा। इससे सूजन यानी कि आपको जो आर्थराइटिस में इन्फ्लेमेशन या फिर स्वेलिंग की प्रॉब्लम होती है, उससे आपको राहत मिल जाएगी और आपको उठने बैठने में भी किसी भी तरह की प्रॉब्लम नहीं होगी। इसीलिए आप ना कचनार की जो छाल है ना उसका काढ़ा बनाकर जरूर पीजिएगा। इसके साथ ही दोस्तों, महिलाओं में होने वाली ल्यूकोरिया यानी कि व्हाइट डिस्चार्ज बीमारी से भी आपको राहत दिलाने में काफी ज्यादा फायदा करता है। ल्यूकोरिया की परेशानी होने पर ना इसके लाल फूलों से तैयार हुए 1 से 2 ग्राम चूर्ण का सेवन कीजिए। इससे ना आपको ल्यूकोरिया की परेशानी से हमेशा के लिए छुटकारा मिलेगा। इसीलिए आप इस उपाय को ट्राई करके जरूर देखिए।
और जिन लोगों को बवासीर की प्रॉब्लम होती है उनके लिए भी ये बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है। दरअसल दोस्तों, बवासीर की परेशानी होने पर ना कचनार की जड़ का चूर्ण तैयार करें और सुबह एक गिलास छाछ के साथ 1 से 2 ग्राम चूर्ण का सेवन करें। इससे पाचन की परेशानी के साथ साथ बवासीर की परेशानी से भी आपको राहत मिल जाएगी। और ना दोस्तों, कचनार की मदद से किसी घाव की साफ सफाई या फिर उसका इलाज करने में भी ये बेहद ही ज़्यादा मददगार होता है और बहुत इफेक्टिव भी होता है। ऐसे में इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटी बैक्टीरियल के साथ ही एंटी फंगल प्रॉपर्टीज भी होती हैं, जो कि ना घाव की सूजन को कम करके उसमें बैक्टीरिया या फिर फंगस की वजह से होने वाले इन्फेक्शन से बचाव करती हैं, जिससे कि ना घाव जल्दी से ठीक हो जाते हैं और आपको बहुत आराम मिलता है। तो ऐसे में घावों की साफ सफाई करने के लिए और साथ ही उसका इलाज करने के लिए, यानी कि वुंड से जो है जल्दी से रिलीफ पाने के लिए आप ना कचनार के छाल का काढ़ा ज़रूर पीजिएगा। इसके साथ ही दोस्तों, पीलिया की परेशानी होने पर ना कचनार के जो पत्ते होते हैं यानी लीव्स, उसका सेवन करना बहुत फायदेमंद होता है। तो ऐसे में इसके पत्तों से तैयार किए हुए पेस्ट का ना सेवन आप 1 गिलास दूध के साथ कीजिए। इससे पीलिया की समस्या से आपको राहत मिल जाती है। लेकिन कोशिश करें कि जो आप दूध इस्तेमाल कर रहे हैं वो फैट फ्री होना चाहिए पीलिया की बीमारी में। इसीलिए आप फैट फ्री दूध में ना दोस्तों जो कचनार के पत्तों का पेस्ट है उसे मिलाकर ज़रूर पीजिए और पीलिया से छुटकारा पाइए। तो दोस्तों, ये थे कचनार के कमाल के अद्भुत फायदे। आप भी इसका सेवन करें और अपने आप को बनाएं हेल्दी एंड फिट।